إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین, انگلش کی ایک بہت مشہور کتاب جو جس کے مصنف نے اس کتاب میں لوگوں کی تین قسمیں بیان کی ہیں, اور آج کل ہمارے بعض بھائی لوگ اس کتاب کا بڑا چرچا کرتے ہیں اور پیش کرتے ہیں اپنے پروگراموں میں اس کتاب کو لے کر کے, کیونکہ کتاب یہ بہت مشہور بھی ہے اور دنیا کی بہت زیادہ خریدی اور بیچی جانے والی کتابوں میں, اور جس کتاب کو لوگوں نے بہت زیادہ پسند کیا ہے اس میں اس کتاب کا شمار کیا جاتا ہے. تو یہ کتاب, اس کے بارے میں اور اس کے جو آتھر ہیں انہوں نے اپنی اس کتاب میں لوگوں کی تین قسمیں بیان کی ہیں, اور ان تین قسموں میں سے جو پہلی قسم ہے اس کے بارے میں یہ بات کہ اصل میں دنیا میں کوئی چیز حاصل کرنے والے یا کوئی بھی ٹارگٹ اچیو کرنے والے, کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے والے یا کامیاب لوگ جو دنیا کے اندر ہوتے ہیں وہ پہلی قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اس کے لحاظ سے اس نے وہ کتاب لکھی ہے, اور اسی مقصد سے لوگ بڑی کثرت سے اس کتاب کو پڑھتے بھی ہیں خریدتے بھی ہیں. اس کتاب کے اندر جو تین قسمیں بیان کی گئی ہیں, وہ پہلی قسم جو بیان کی گئی ہے لوگوں کی وہ ہے, اس کو کتاب کے جو ہے لکھنے والے نے نام دیا ہے, وہ کیا ہے, گیور کا نام دیا, گیور یعنی دینے والا, لوگوں کو دینے والا گیور جو ہے, یہ پہلی قسم ہوتی ہے لوگوں کی. اور دوسری قسم ذکر کی ہے ٹیکر جو ہے, یعنی لوگوں سے لینے والا. ایک ہوتا ہے دینے والا اور دوسری قسم ہو گئی لینے والے کی, اور تیسری قسم اس نے ذکر کی ہے میچر کے نام سے, یعنی یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر چیز میں پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اگر میں نے یہ چیز دیا تو مجھے اس کا ریٹرن کیا ملنے والا ہے, یعنی وہ دینے اور لینے کو میچ کرتے ہیں ہر وقت, جو ہے ہمیشہ دیکھتے رہتے ہیں دونوں میں کہ میں نے یہ دیا تو مجھے ریٹرن کیا آیا, اگر میں نے یہ دیا تو مجھے اس کا فائدہ کیا ہوگا. ہمیشہ جو ہے ان کے سامنے یہ چیز رہتی ہے, کوئی بھی چیز جو ہے جب وہ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اگر میں اپنا یہ دے رہا ہوں تو مجھے اس کا ریٹرن کیا ملنے والا ہے. تو اس کو میچر کے نام سے اس نے ذکر کیا ہے. کتاب کو بڑی اہمیت دی گئی. میں اصل آج کے خطبے میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو اس نے یہ بات اس میں ذکر کی ہے اور جس کو دنیا نے بہت پسند کیا ہے کہ سب سے پہلا جو نمبر ہوتا ہے لوگوں کا, کامیاب لوگوں کا, وہ کون لوگ ہوتے ہیں, وہ جن کی طبیعت کیا ہے, گیور ہے, یعنی وہ دینے کا, ہمیشہ وہ دینے کے بارے میں سوچتے ہیں, لوگوں کو کچھ دینے کے بارے میں سوچتے ہیں.
तो ये जो किस्म होती है ना, यही सबसे कामयाब किस्म होती है। आज इस खुतबे के अंदर मैं ये बताना चाहता हूं मेरे भाइयों कि दुनिया में ऐसी कोई भी खूबी नहीं है, कोई ऐसा अच्छा काम नहीं है, कोई ऐसी अच्छी चीज नहीं है जिसकी तरफ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई न की हो। अगर वाकई कोई चीज अच्छी है तो याद रखिए कि हमारे दीन के अंदर सबसे पहले उसका जिक्र जरूर होगा और जरूर वो चीज हमारे यहां किताब व सुन्नत में मेंशन होगी, जरूर उसका जिक्र आपको मिलेगा। ये हमारा ईमान है, ये हमारा अकीदा है। दुनिया की कोई भी भलाई की चीज ऐसी नहीं जिसको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र न किया हो और जिसे हमारे दीन में जिक्र न किया गया, कोई चीज नहीं। और जब सब लोग ये मानते हैं मेरे भाइयों कि हां ये चीज वाकई बड़ी अच्छी है और बड़ी अच्छी बात है और सच्ची बात इसने लिखी है और उसकी वजह से लोगों ने उसकी किताब को बड़ी अहमियत दी, उसको बड़ी अहमियत दी, तो हम तो मुसलमान हैं मेरे भाइयों। जब हमारे अपने लोग इस तरह का जिक्र करते हैं तो हमें थोड़ी देर के लिए सोचना पड़ता है कि इसी चीज को तो हम हमेशा जिक्र करते रहते हैं किताबो सुन्नत की रोशनी में। सिर्फ नाम और टाइटल बदल देने से लोग किसी चीज के पीछे भागते हैं तो हम भी पीछे भागते हैं। हमें क्या देखना है, हमें क्या देखना है, हमें यह देखना है कि हमारे अपने नबी, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत क्या है। वो बात बिल्कुल सही है, मैं उस बात को यहां उसका इनकार करने के लिए नहीं खड़ा हूं, बल्कि सिर्फ ये बताने के लिए हूं आज आपके सामने कि उसने जो बात कही है ये बात मेरे भाइयों कुरान में भी है, हदीस में भी है और आज से 1400 साल पहले हमारे दीन ने इस बात को लोगों के सामने पेश किया है। गलती तो हमारी है कि हम अपने अंदर और अपने दीन के अंदर अपनी ये सारी खूबियां रखते हुए लोगों के सामने इसे पेश नहीं कर पाते। यही बातें जब दूसरे लोग पेश करते हैं और किसी और लैंग्वेज में, खास तरीके से आज की जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली लैंग्वेज इंग्लिश में अगर कोई पेश कर देता है तो फिर लोग उसे हाथों हाथ लेते हैं और उसका बड़ा चर्चा होने लगता है, बड़ा जिक्र होने लगता है। हालांकि ये चीजें मेरे भाइयों ऐसी है जो 1400 साल पहले कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाई है और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में इस चीज को बयान किया है। एक तरतीब से चंद मिसालें आपके सामने पेश करूंगा। वैसे तो पूरा दीन हमारा इसी पर कायम है, जो पहली किस्म होती है गीवर की, जो हमने कहा कि यही तो हमारे दीन ने हमें सिखाया है कि हमें हमेशा गीवर बनना चाहिए, लोगों को देने वाला बनना चाहिए। जो सबसे पहली मिसाल कुरान से पेश करता हूं, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने वइदा हुई तुम बितहियतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि जब तुम्हें सलाम किया जाए, जब तुम्हें सलाम किया जाए तो तुम उससे बेहतर लौटाओ। फहय्यू बिअहसन मिन्हा, उससे बेहतर लौटाओ, या कम से कम जित सलाम किया गया उतना तो लौटाना ही है आप। इसमें यह बात कहां आती है मेरे भाइयों, सलाम करने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह इरशाद है कि कसरत से सलाम करो लोगों को, सलाम को आम करो, अफशु सलाम बैनकुम, अपने दरमियान सलाम को फैलाओ, आम करो। ये जाते हैं हम जो है कहीं भी निकलते हैं, ये जो सलाम करते हैं ये क्या होता है, ये देना होता है किसी को, हम कुछ दे रहे होते हैं। हमारी फितरत में ही ये चीज रख दी गई है कि हमको देना है, पहले हमको देना है। ये हमारी फितरत है मेरे भाई, ये हमारा दीन है, ये हमारा इस्लाम है, ये हमें सिखा रहा है।
اور سب سے زیادہ جنت کی بشارت جو ہمیں دی گئی وہ کثرت سے سلام کرنے والوں کے بارے میں بات کہی کہ اس کے ذریعے سے تمہارا جنت کا راستہ بڑا آسان ہو جائے گا. کرنا کیا ہے؟ بس دینا ہے. کیا دے رہے ہیں ہم؟ ایک دعا دے رہے ہیں, سلامتی کی دعا, السلام علیکم. جب دو آدمی ملتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, جب دو آدمی ملتے ہیں اور سلام کرتے ہیں, ایک آدمی سلام کیا, سامنے والا جواب دیا, تو آپ نے کہا وَخَيْرُهُمَا الَّذِي يَبْدَوْ بِالسَّلَامِ, لیکن ان دونوں میں بہتر وہ ہے جس نے سلام کی شروعات کی, یعنی جس نے پہلے سلام کیا وہ بہتر ہے, کیونکہ اصل میں گیور وہی ہے, اصل دینے والا پہلے وہی ہے, اس لیے وہ بہتر ہے کیونکہ وہ گیور ہے, وہ دے رہا ہے. اگر دوسرا آدمی سلام کا جواب وہی دے دے, لوٹا دے وہی, سلام کرنے والے نے کہا السلام علیکم, جواب دینے والے نے کہا السلام علیکم, وہی لوٹا دیا, یہ تو میچر ہو گیا میرے بھائی. قرآن میں اللہ تعالی نے کیا کہا کہ فحیو بی احسن منہا, اب تمہارا جو گیور کا پروگرام تھا وہ تو تمہارا اب مس ہو گیا, اب تم جو ہے پہلے نہیں کر پائے, پہلے اس نے کر دیا. تاکید ہمیں یہ کی گئی ہے سلام کرنے میں کہ جب بھی ہماری ملاقات ہوتی ہے کسی سے تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ سلام میں پہل ہم کریں, یعنی پہلے سلام ہم کریں تو ہم گیور ہوں گے. اب ہم سے یہ تو مس ہو گیا, ہم نے پہلے سلام نہیں کر سکے, ہم کوشش تو تھی لیکن سامنے والا ہم سے بھی زیادہ تیز نکلا اور اس نے پہلے سلام کر دیا, تو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا ہے کہ اس سے بہتر اب آپ ان کو جواب دو. جیسے ہی آپ بہتر کی طرف گئے تو آپ پھر سے گیور میں آپ کا بھی شمار ہو گیا. آپ نے دیا, لیا تھا لیکن آپ نے کیا کیا ہے, اس سے بڑھ کر کے دیا, اب آپ کا شمار بھی دینے والے میں ہوگا. تو ہم کو کیا سکھایا گیا کہ اب جواب میں آپ کیا کہو, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جب السلام علیکم کہتا ہے اس کے مقابلے میں جواب میں جب وعلیکم السلام کہتے ہیں تو یہ اس سے بہتر ہوتا ہے, اور یہ دعا اس سے کہیں زیادہ اپنے اندر تاکید اور معنی رکھتی ہے, زیادہ معنی رکھتی ہے, تو اس لحاظ سے وہ بھی گیور بن جاتے ہیں. آپ صحابہ کی زندگی پڑھیں, حدیثیں پڑھیں, تو کیا ملتا ہے, بات صحابہ کے بارے میں یہاں تک ملتا ہے کہ وہ لوگ گھر سے باہر کبھی صرف اس مقصد سے نکل جاتے تھے کہ راستے میں کوئی ملا تو اسے سلام کر دوں گا. وہ دینے کا ایک جو جذبہ ہوتا ہے, ہماری طرف سے کچھ نہ کچھ دوسرے کو جانا چاہیے, دینے والا ہمیں بننا ہے, تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے دل میں جو بات رکھی ہے وہ نکلا تو کم سے کم سلام ہی تو لوگوں کو دے دیں گے. اسی مقصد کے لیے جو ہے وہ کبھی کبھی گھر سے باہر صرف اور صرف اس مقصد کے لیے بھی نکل دیتے. یہ ایک مثال تھی جو ہم نے آپ کو سلام کو لے کر کے دی. دوسری مثال دیتے ہیں, ہمارے دین نے ہمیں یہی سکھایا ہے, ہمیشہ ہمیں کوشش یہی کرنی ہے کہ ہم دینے والے بنے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تبسمک لاخیک صدقہ, یعنی اتنی بڑی بات شاید ہی کوئی دنیا کا کوئی آدمی سوچ سکے گا کہ یہ جو ہے صرف اور صرف رب العالمین کی طرف سے بات آ سکتی ہے, اور اسی کی طرف سے چیز یہ وحی ہو سکتی ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے بیان کیا ہے, ورنہ یہ وحی تو اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے آئی ہوئی ہے. کیا کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تبسمک لاخیک صدقہ, تمہارا اپنے بھائی کے لیے مسکرا دینا یہ کیا ہے, صدقہ ہے. آج کل کے زبان میں کیا کہتے ہیں, اٹ کاسٹ نتھنگ, آپ صرف چہرے پر تھوڑی مسکراہٹ لا دو, آپ کا جیب سے ایک پیسہ بھی نہیں جاتا, کچھ نہیں جاتا,
लेकिन क्या चीज है जो उसके अंदर पाई जाती है? जो चीज इसके अंदर पाई जाती है वह यह है कि आप देने वाले हैं। कुछ नहीं था तो मुस्कुराहट ही सामने वाले को दे दिया। इससे बड़ी बात क्या सोच सकते हैं? कुछ नहीं, मुस्कुराहट दीजिए, दुनिया में मुस्कुराहट बांटिए लोगों को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये मुस्कुराहट भी जो आपके चेहरे पर और आपके होठ और आपकी जबान और आपके चेहरे से जो मुस्कुराहट जाहिर होती है, जो मुस्कुराहट खिलती है और जो मुस्कुराहट पाई जाती है ना, ये भी दूसरे का, सामने वाले का दिल खुश करती है। आपने मुस्कुराहट बांटी है, आप गीवर हैं, आप देने वाले हैं। दुनिया वालों को खुशी दो, मुस्कुराहट दो, ये भी देना है और ये भी इतनी अहम चीज है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको बड़े अजर व सवाब से नवाजता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते, ये सदका है आपके लिए। तीसरी हदीस इस सिलसिले की आपके सामने पेश करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ला तहकिरन मिन अल मारूफ शैयन हत्ता वलौ अन तल्का अखाक बिवजहिन तलिक। बज़रेवायतों में यह बात भी सदके के साथ बयान की गई है कि आप जब नेकियां करते हो तो किसी भी नेकी को आप कम मत जानो, थोड़ा हकीर मत समझो किसी भी नेकी को। जो भी नेकी आप करते हैं, यानी कोई भी ऐसी चीज जिसमें आप दूसरे का भला सोचते हैं, दूसरे के लिए अच्छाई सोचते हैं, दूसरे को फायदा पहुंचाना सोचते हैं और देने वाला, आपकी सिफत देने वाले की, ये गीवर है आप, जो मैंने अभी आपसे कहा गीवर अगर आप हैं तो अल्लाह ताला के यहां इसकी भी बड़ी अहमियत है। आपने कहा कि किसी भी अच्छे काम को आप हल्का मत लो, उसको बहुत जो है छोटा मत समझो, हकीर मत समझो, यहां तक कि कहा वलौ अंतल काखा कबे वजहिन तलिक, अगर अपने भाई के साथ आप हशास बशास चेहरे के साथ, यानी चेहरे पर मुस्कुराहट और खुशी को लिए हुए आप अपने भाई से मुलाकात कर लेते हैं तो ये भी शरीयत में ये भी नेकी का काम है, इसको भी हल्का मत लो। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। मुलाकात किया तो लिया क्या? कुछ नहीं लिया, दिया, दे रहा है। चेहरे पर खुशी जाहिर की तो क्या किया उसने? सिर्फ कि सिर्फ वो दे रहा है, एक खुशी है जो बांट रहा है। वरना मिलने वाले तो जो है मुख्तलिफ अंदाज से मिलते हैं, लेकिन यही खुशी मेरे भाइयों, अगर कोई शख्स अपने चेहरे पर रखता है किसी से मुलाकात के वक्त में और अच्छी सिफत का इंसान है, दिल की खुशी के साथ मिलता है, तो अल्लाह ताला के यहां इस पर भी अजर लिखा जाता है। क्योंकि हमारा इस्लाम हमें ये भी सिखाता है, एक चौथी हदीस है ये, कुछ नेकी की चीजें, बड़ी इबादत का जिक्र किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके बाद कहते कि तुम अपने मुसलमान भाई के दिल में खुशी दाखिल कर दो, दुख खुशी जो है दाखिल कर दो। ये नेकी का बड़ा काम आपने कहा कि अपने किसी भाई के दिल में खुशी दाखिल कर दो। मतलब क्या हुआ? आप खुशी दे रहे हो, खुशी दे रहे हो। ये खुशी देने की शक्लें बहुत ज्यादा है, उस पूरी तफसीलात नहीं, लेकिन उसमें से मोटी मोटी चीजें हर कोई जानता है, करता भी है। आप कहीं भी सदका खैरात करते हैं, किसी को भी कुछ देते हैं, जितनी भी चीजें हैं देने की जो हर कोई जानता भी है और करता भी रहता है, वो सारी चीजें इसमें दाखिल हैं। जब भी आपने किसी को कुछ दिया तो सामने वाला बड़ा खुशी, उससे बड़ी खुशी महसूस करता है, उसके दिल में आपने खुशी डाल दी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं? नेकी का बड़ा काम है कि आप किसी के दिल में खुशी डाल दो। ये खुशी डालने वाला हमेशा गीवर होता है, ये देने वाला होता है, और ये बड़े अच्छे लोग होते हैं जिनकी ये सोच होती है और जो हमेशा इसी के बारे में सोचते हुए यही काम करते रहते हैं।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اور بھی ہے، یہ دینے والے کی باتیں پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے. ایک مرتبہ آپ نے کہا اپنے صحابہ سے کہ آپ لوگ راستے کے جو کنارے رہتے ہیں اور کچھ جگہیں رہتی ہیں راستوں کے، تو مین روڈ ہوتا ہے جہاں پر گاڑیاں وغیرہ چل رہی ہیں، آج کل پہلے بھی سواریاں وغیرہ لوگ چلتے رہے ہوں گے، لیکن ایک اس کے بغل میں کچھ جگہیں رہتی ہیں، لوگ بیٹھے رہتے ہیں راستے کے کنارے جو ہے، تو عربی زبان میں اسے طرقات کہا جاتا ہے. تو ایک حدیث میں یہ بات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم جو ہے راستے کے کناروں پہ بیٹھا مت کرو، کیونکہ اس سے آنے جانے والوں کو تکلیف ہو سکتی ہے. آدمی بیٹھا ہے تو گزرنے والا ذرا اچھا محسوس نہیں کرتا، رہے یہاں فلاں بیٹھے ہیں، عورتیں ہیں، خواتین ہیں، ان کو وہاں سے گزرنا ہو تو شاید ان کو بھی اچھا نہ لگے. تو صحابہ نے کہا نہیں، ہمارے وہاں پہ کچھ کام ہوتے ہیں، ضرورتیں ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے ہمارا بیٹھنا وہاں پر بہت ضروری بھی ہے. تو آپ نے کہا ان سے کہ تب ایسا ہے تو راستے کا حق ادا کرو، اگر بیٹھنا ہے تو بیٹھو گے، اجازت تو ملے گی، لیکن راستے کا حق ادا کرو. یہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ راستے کا حق جو بھی آپ نے بتایا اس میں صرف دینا ہے، کرنا کیا ہے؟ دینا ہے. وہ گیور ہوگا، بیٹھے ہو، اگر راستے میں کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے، آپ کی مدد کی ضرورت ہے، فوراً آپ کو تیزی کے ساتھ بھاگ کے جانا پڑے گا، جا کے ان کی مدد کرنی پڑے گی. وہاں بیٹھے ہو، کوئی بھی بھٹکا ہوا آدمی آ گیا، آپ سے پوچھ رہا ہے راستے کے بارے میں، تو اسے راستہ بتانا ہے. بیٹھنا ہے تو کیسے بیٹھنا ہے؟ دینے والا بن کے بیٹھنا ہے، گیور بن کے بیٹھنا ہے، وہاں سے لوگوں میں بانٹو جو ضرورتیں ہیں ان کی. اگر یہ نیت ہے اور اس مقصد سے بیٹھنا چاہتے ہو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ راستے کے حقوق بتائے. میں بہت زیادہ اس میں جو ہے حقوق مختلف احادیث کی روشنی میں باتیں آئی ہوئی ہیں، میں وہ ساری باتیں نہیں آج کے خطبے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو گیور کی بات کہی گئی اس کتاب میں، حدیثوں میں کس طرح سے یہ چیز پائی جاتی ہے. اور وہ تو صرف دنیا کی جو ہے کامیابی کے بارے میں، اور ہم تو ہمیشہ سوچتے ہیں، ہمارا دین سوچتا ہے کہ دنیا ہی کی نہیں، اس سے بھی بڑی کامیابی آخرت کی کامیابی اسی سے جڑی ہوئی ہے کہ آدمی ہمیشہ یہ دینے والا بن کر کے رہے. ایک بڑی مشہور حدیث ہے، وہ حدیثیں بھی بار بار آپ نے سنی ہے، لیکن آج یاد دلاتا ہوں ایک اور حدیث. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ الید العلیا خیر من الید السفلی، الید العلیا اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اس کی شرح کرتے ہوئے لوگوں نے لکھا ہے کہ الید المعطیۃ خیر من الید الاخذۃ، کہ وہ ہاتھ جو دینے والا ہے، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہو. یہ دینے والا، دینے والا ہر جگہ وہی چیز آئے گی آپ کو، حدیثوں میں وہی چیز جو ہے پیش کی گئی ہے. دینے والا بناؤ اپنے آپ کو، اپنے سماج کو کچھ دو، اپنی سوسائٹی کو کچھ دو، اپنے آس پاس کے لوگوں کو کچھ دو، اپنے آپ کو دینے والا بناؤ، جو بھی ہمارے پاس ہے ہم دیں گے ان کو. یہ صفت اپنے اندر جو ہے پیدا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ الید العلیا خیر من الید السفلی، کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اسی طرح سے میرے بھائیوں، ہم نے آپ سے کہا کہ اب کوئی آدمی دے رہا ہے تو لینے والا بھی کوئی نہ کوئی ہوگا، دینے والا ہے تو لینے والا بھی ہوگا. اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کہ جب آپ لینے والے ہیں تو اس وقت آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ دینے والے بن سکے. تو ہمیں یہ سکھایا گیا کہ جب کوئی شخص آپ کو دے رہا ہے، وہ تو گیور بن گیا، اس کا مقام تو بڑا اونچا ہو گیا، کیونکہ وہ دے رہا ہے آپ کو، اس نے دیا آپ کو.
अब हमने लिया है तो कैसे हम देने वाले बन सकते हैं। अब यहां पर उसका मकाम है, वो अपनी जगह पर रहेगा, लेकिन लेने वाला भी अगर वहां नेकी हासिल करना चाहता है, गीवर बनना चाहता है, तो उसके लिए भी चांस है वहां पर। ऐसा नहीं है कि चांस खत्म हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब कोई शख्स हदिया देता है, हदिया देने वाला सबसे पहले वो क्या हो गया, वो तो गीवर हो गया, उसने दिया है। जो भी हदिया दे रहा है, हदिया देने के बारे में आपने बड़ी ताकीद भी फरमाई है और कहा है कि हदिया दिया करो एक दूसरे को, इससे मोहब्बतें भी बढ़ती हैं और ये चीज जो है इंसान के दर्जात को बहुत बुलंद भी करती है। कल क़यामत के दिन भी उसका बड़ा ऊंचा मकाम होगा उसकी अपनी नीयत के लिहाज से और जिस नीयत के साथ, जिस इखलास के साथ वो देता है। देने वाले ने दे दिया मेरे भाइयों, वो तो गीवर है, उसका मकाम तो है, उसका मकाम बिल्कुल फिक्स मुतय्यन, लेकिन अब लेने वाले को भी तो कुछ करना है, इसको भी तो गीवर बनना है। ये कैसे बनेगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, आपने लिया है तो पहले तो अपने जहन में ये रखो कि मुझे भी जब मौका आया तो मैं भी दूंगा। हदिया मैंने लिया है और मुझे भी जब मौका आएगा तो मैं भी दूंगा। लेकिन फौरी तौर पर आप गीवर कैसे बनेंगे? दुनिया तो ये करती है कि लेने के बाद थैंक यू बोल दिया, शुक्रिया बोल दिया तो समझते हैं कि हमने अपनी ड्यूटी अदा कर दी, दिया तो उन्होंने कुछ नहीं ना। लेकिन इस्लाम हमें कहता है कि नहीं, आप यहां पर भी गीवर बनो, आपने हदिया लिया भी और साथ में वो आदमी भी गीवर है जिसने दिया, और आप भी गीवर बन सकते हो जब आप अपने हाथ में इस हदिये को लेने के साथ अपनी जबान को थोड़ी सी हरकत दे करके, थोड़ी सी जबान को हरकत दे करके इतना तो कह दो, अल्लाह ताला तुम्हें इसका बेहतरीन बदला दे। अब आपने क्या किया यहां पर? आपने दिया, दिया क्या दिया? दुआएं दी सामने वाले को, दुआओं का आपने ये तोहफा दिया, गीवर बने फिर आप भी। जो पहला भी गीवर था जिसने दिया आपको, आप भी गीवर बने कि आपने इसको लेने के साथ अपनी जबान को थोड़ी सी तकलीफ दी। तकलीफ नहीं, वो एक अच्छी चीज है, मैं अलवाल ये सिर्फ बयान करने के लिए कह रहा हूं। थोड़ी सी आपने हरकत दी और सिर्फ इतना कहा जजाक अल्लाह खैरन, अल्लाह आपको इसका बेहतरीन बदला दे, ये कहना था कि आप भी गीवर की सफ में आ गए। तो इस्लाम हमको ये सिखा रहा है मेरे भाई, पूरा दिन आप पढ़ते जाइए, एक एक चीज देखते जाइए, जहां ये है कि मैंने आपसे कहा कि जब कोई गीवर होगा तो सामने वाला टेकर होगा, लेकिन उस हालत में भी ये बताया गया हमको कि अगर आप ले भी रहे हो तो फिर आप गीवर कैसे बन सकते हो, आप कैसे खुद आगे बढ़कर के फिर यहां पर दे भी सकते हो, जिसकी बहुत सी शक्लें हैं। उसमें से पहली, सबसे पहले नंबर पर यह बात आती है कि जो आदमी, जिसने भी किसी से हदिया कबूल किया है, वो फौरी तौर पर दुआ दे उसको। ये दुआ का तोहफा बहुत बड़ी दौलत है, जिससे सामने वाले को उसका फायदा हासिल होगा। आगे भी कुछ करना रहता है, सिर्फ दुआ दे करके ही खामोशी नहीं, उसका जिक्र भी हमेशा होते रहना चाहिए। यह भी हमको सिखाया गया है कि जब हम किसी से हदिया कबूल करते हैं, एक तो ये रहना चाहिए कि हम भी देंगे और खुद भी देना चाहिए, और साथ में फौरी तौर पर दुआ देनी चाहिए और लोगों में इसका तज़किरा करते रहना चाहिए कि फला आदमी बहुत अच्छा है, फला आदमी बहुत अच्छा है, बहुत नेक है, उसके अंदर ये बड़ी अच्छी सिफत पाई जाती है। ये जो आपकी जबान से अल्फाज निकलेंगे ना, तो आप दे रहे हैं, इसी से उस आदमी को गुडविल मिलता है, उस आदमी को एक अच्छी जो है शोहरत मिलती है। तो आपने दिया, यहां पर भी आप देने वाले बनते हैं। ऐसे ही खामोशी के साथ रख लिया, बस हो गया, और उसके बाद जो है ऐसे ही रह गए, नहीं, आपकी तरफ से देने वाले को क्या फायदा पहुंच रहा है उसको हमें सोचना होता है और फायदा पहुंचाना होता है।
इसी देने और लेने का मामला गीवर आदमी कैसे होता है। एक और जो है हदीस ही की ताल्लुक से बात आपके सामने पेश कर रहा हूं। कोई मौका खुशी का किसी के घर आता है तो आप आगे बढ़ करके उसको उसकी मुबारकबाद देते हैं। किसी ने नेकी किया है तो आप उसकी नेकी की कबूलियत की उसको दुआ देते हैं। ईद के मौके पर तो आप बराबर जो है ये करते ही रहते हैं कि तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम सालिहल अमल। ये जो है ईद की मुबारकबाद देने का जो तरीका है हमारे यहां वो तो यही है ना कि हम उसमें दुआएं ही देते हैं। किसी भी शख्स के ताल्लुक से जब हमें मालूम होता है कि उसने कुछ कामयाबी हासिल की है उसको मुबारकबाद देते हैं, तो हमारे यहां रिवाज जो हमारा इस्लामी तरीका है वो ये है कि हम मुबारकबाद में भी दुआएं देते हैं। अब जाएं दुआएं दें, दुआएं दें, देने वाले बने, जाएंगे तो जाकर के आप दुआ देंगे। हमारा कोई आदमी बीमार है, कोई भी शख्स अगर मरीज है तो हमें यह सिखाया गया है कि आप जाइए जाकर के उसकी इयादत कीजिए, उसके पास जाइए और जाकर के उससे बीमारी का पूछिए, उसको तसल्ली दीजिए और साथ में दुआ दीजिए कि अल्लाह ताला उसको जल्द अज जल्द सेहतियाब कर दे, अल्लाह ताला उसको सही कर दे। आप क्या करते हैं जाकर के वहां पर? देने वाले हैं आप, देते हैं जाकर। और इतनी इसकी अहमियत दी गई, इतनी अहमियत दी गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में इसकी बड़ी फजीलत बयान करते हैं। कभी नेक फाल लेना कहते हैं। दो तरह का तरीका है इंसानों में, एक होता है नेक फाल लेना और एक होता है बुरे फाल लेना। एक होता है कि कोई शख्स किसी को कोई अच्छी चीज देख करके नेक फाल लेता है, सामने वाले को सुन करके खुशी होती है। लेकिन जब यही बदशगुनी होती है जिसे आप बुरा फाल लेना कहते हैं, तो सामने वाले को गोया उससे आप तकलीफ पहुंचाते हैं। तो जब आप खुशी दे रहे हैं तो आप गीवर होते हैं वहां पर। उसको मैं एक मिसाल से समझाऊं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को सही समझते थे, हमारे दिन में ये चीज जायज है, पसंद करते थे तफाउल को, नेक फाल लेना। यानी कब को जो है कुछ बात कर रहे हैं, किसी काम के ताल्लुक से हमारी कोई बात चल रही है, मीटिंग चल रही है हमारी, एक आदमी आए, उनका नाम सुहैल है, सहल है, इस तरह से कोई भी ऐसा नाम, तो हमने जो है उनके नाम के लिहाज से फौरन ये कार्य, सुहैल आ गए हैं, अब मामला आसान हो जाएगा। अब जैसे ही हमने कहा तो क्या है, पूरी मजलिस उनके चेहरों पर खुशी, उनके चेहरों पर खुशी जाहिर होगी कि हां अब तो मामला आसान हो जाएगा। अच्छी चीज है ना, अब खुशी दे रहे हो ना सामने वाले को, गीवर हो आप, खुशी दे रहे हो, खुशी बांट रहे हो लोगों में, इसको पसंद किया शरीयत। हालांकि ये चीज भी तो मुस्तकबिल के बारे में है, फ्यूचर के बारे में, वो अल्लाह ताला के अलावा किसी को पता नहीं है। लेकिन आप क्या करते हो इससे, खुशी दे रहे हो, खुशी बांट रहे हो। लेकिन आदमी कहीं सफर में जा रहा है, जाने वाला है, सफर की पूरी तैयारी हो गई है, घर से निकल रहा है, निकलने के वक्त में ही बिल्ली ने रास्ता काट लिया। अरे सामने वाला क्या बोलता है, वो आप जा रहे थे, बिल्ली ने रास्ता काट लिया, अब आपके सफर के बारे में थोड़ा डर है क्या होगा, अब क्या कर रहे हो, ये गीवर नहीं है, ये आप तो उसके बढ़ते कदम को रोकने का सबब बन रहे हो, ये गलत चीज है, इसको शरीयत ने क्या किया, हराम करार दिया, इसको पसंद नहीं किया शरीयत ने, क्योंकि ये गलत चीज है और इसकी वजह से आप सामने वाले को रोक देते हो किसी काम से, आप बजाय इसके कि उसे हौसला देते आपने उसे रोक दिया।
हमारी दीन में हमारे दीन में इसको भी अच्छा समझा गया है कि जब आप किसी का कोई अच्छा काम देखते हो तो आप उसे शाबाशी दो, जिसे आज की जबान में इनकरेज करना कहते हैं। इनकरेज करो तो क्या होता है, ये देना होता है, इसको सही करार दिया गया। लेकिन किसी से कुछ चीज हो जाती है तो आप उसका दिल तोड़ देते हो, जब उसकी उस चीज की बुराई बयान करते हो तो उससे मना किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या आता है हदीस में कि आपने किसी खाने को कभी ऐब नहीं लगाया, किसी भी खाने को ऐब नहीं लगाया। बार बार आप सुनते रहते हैं खाने की तारीफ की, ये तो सुनेंगे आप, लेकिन ऐब लगाया ये नहीं सुनेंगे। क्यों ऐसा है? क्योंकि जब आप तारीफ करते हैं ना तो इनकरेज करते हैं, आप दे रहे होते हैं कुछ अपनी तरफ से, और देने वाले को हमारा दीन पसंद करता है, हमारा दीन ये चाहता है कि आप देने वाले बनो, दे रहे होते हैं। लेकिन अगर आपने उसकी बुराई कर दी जिसने बड़ी मेहनत से खाना तैयार किया था, ऐब लगा दिया, तो क्या हो जाता है? यहां पर आप बढ़ते कदम को रोक देते हो, देने के बजाय आपने उसे ऐसा जो है, जिसे आज की जबान में डिस्करेज करना कहते हैं, यानी आपने जो है उसको इस तरीके से कर दिया कि अब उस काम के लिए वो आगे बढ़ना नहीं चाहता। तो ये देने का मामला भाइयों, देने का लेने का ये जो मामला है, हमारा इस्लाम तो शुरू से ही इसे ही लोगों को तालीम दे रहा है कि हमेशा कैसे बनो, देने वाले बनो, देने वाले बनो, देते रहो, लोगों में खुशियां जो है बांटो, हर तरह से जो है, कहीं भी आपको कोई भी चीज हो, कोई भी मौका हो, हमेशा आगे बढ़ करके देने वाले बनो। ये सिखाया हमको कि देने वाले बनो। एक आदमी छींक देता है, आज की दुनिया क्या है, छींक दिया, अरे मैं ये काम करने जा रहा था, छींक दिया जो है, पता नहीं बड़ा जो है ये आदमी मेरे काम के वक्त में छींक दिया, क्या हो जाएगा मेरे। हमारा इस्लाम तो हमें कहता है छींक दिया हो, अल्हम्दुलिल्लाह कहे, कहो यरहमुकल्लाह, दो उसको इस मौके पर भी, देने वाले बनो ना। उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, एक चीज थी अंदर जो रुकी हुई थी, बाहर निकल गई, तो अल्लाह का शुक्र है। तो आपको यहां पर भी देने वाला, ये होता है इंसान जो है देने वाला। आप क्या कहते हो? यरहमुकल्लाह, आप दुआ दे रहे हो अपनी तरफ से, देने वाला आपको बनाया गया, आप देते हो वहां पर भी। तो हर कदम पर आप पूरे जो है अपने 24 घंटे को ले लीजिएगा, तो हर कदम पर हमें यही तालीम दी गई है कि हम हमेशा देने वाले बने, सामने वाले को कुछ दें, हमें गिवर ही बनाया गया है, उसी तरह से जिंदगी बसर करने के लिए ताकीद की गई है। और ये हमारा दीन हमें बहुत पहले से सिखाया हुआ है, आज के किसी शख्स से हमको इसको सीखने की जरूरत नहीं है। और इसी पर आज का ये खुतबा खत्म करते हैं, वक्त हो गया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमेशा देने वाला बनाए, और जो भी अल्लाह ताला हमसे काम लेता है अल्लाह ताला उसमें बरकत दे और उसे कबूल फरमाए। आमीन। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइल मुमिनीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु अल गफूर रहीम व रब्बुल आलमीन।